हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों, हर बार की तरह आज फिर एक नई वीडियो हम आपके सामने लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, जो ये मौसम चल रहा है, कभी बारिश हो रही है, जैसे सर्दी हो रही है, एकदम गर्मी से सर्दी हो जाती है। उससे देखने को हमें ये मिल रहा है कि लोगों को खांसी की बहुत शिकायत हो रही है, कफ जम रहा है, गले में बहुत ही प्रॉब्लम है। उसके लिए हम बहुत ही अच्छा फार्मूला एक सिरप वाला लेकर आए हैं। ये देखिए, फैंसिडिल डीएक्स सिरप। जी हाँ दोस्तों, इसका ये बड़े वाला ढक्कन 10 ml का, एक एक ढक्कन दिन में 3 बार ले सकते हैं गर्म पानी के साथ। आपको कैसी भी नज़ला या कैसा भी खांसी अगर आपको हो जाए, कैसा भी कफ आपके गले में जम जाए, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा गर्म पानी से लेने के।